पानी को लाइए क्या कैसे बोल रही है। घर पे लेके चल। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग आए खारघर। बहुत ही व्यू बहुत ही मस्त है। आप देख सकते हो पीछे वाला व्यू, मैं पूरा कवर कर लूँगी। बहुत ही प्यारा व्यू आया है। आज सुबह बारिश गिर रही थी तो हमें लगा था कि बारिश में हम लोग इधर आएंगे खारघर में, बट बारिश बंद हो गई है। बहुत अच्छा है, ठीक है। ज़्यादा भी बारिश में मेरे को नहीं भीगना था। हम लोग ने हमारी जर्नी नेरुल से स्टार्ट की है फ्रेंड्स। अभी हम लोग पहुंचे हैं बेलापुर बीच पे हम लोग अभी। यहाँ से हमें स्ट्रेट नहीं जाना है, ब्रिज पे नहीं चढ़ना है, हमें नीचे ब्रिज के नीचे से जाना है खारघर। देन यहाँ से हम लोग लेंगे लेफ्ट टर्न फॉर खारघर हिल्स। सिग्नल क्रॉस करने के बाद सर्कल से हमें जाना है राइट की तरफ। यहाँ से हमें स्ट्रेट जाना है। देन बाइक टर्न आएगा, वहां से हमें लेफ्ट टर्न लेना है। देन स्ट्रेट जाके है खारघर हिल्स। तो हम लोग पहुंच गए हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज का मौसम बहुत ही मस्त है, बहुत ही प्यारा व्यू है, आप लोग देख सकते हैं। अभी हम लोग वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं। 5 मिनट्स वॉकिंग डिस्टेंस है। अगर फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे जा रहे हो तो शूज डाल के जाइए, बिकॉज बहुत ही स्लिपरी है वहाँ पे। मैंने स्लीपर्स डाले थे, मेरी गलती हो गई है, पर आप लोग शूज पे जाना। इधर हम आ चुके हैं और बहुत ही झाड़ है। आपको वाटरफॉल दिखेगा, मैं दिखा देती हूँ। ये जो आपको पीछे दिख रहा है वो सब खारघर है, खारघर सिटी है। अभी हम लोग पहुँच गए हैं, आप देख सकते हो।
मौसम तो बहुत ही ऑसम ब्लॉसम है और बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आपको विज़िट करना है तो आप लोग विज़िट कर सकते हो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। यहाँ पे बहुत क्राउड नहीं है, तो ज़्यादा पब्लिक नहीं आती है, तो आप लोग एंजॉय करोगे। आप देख सकते हो ये है वाटरफॉल, सबसे बड़ा वाटरफॉल है फ्रेंड्स, वो रहा बड़ा वाला वाटरफॉल, वहाँ पे हम लोग जा रहे हैं अभी। यहाँ पे देखिए छोटे छोटे बहुत सारे वाटरफॉल्स है। हम लोग टॉप पे पहुंच गए फ्रेंड्स, ये है टॉप का व्यू, आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। यहाँ पे गोल्फ एरिया भी है, आप यहाँ पे गोल्फ भी खेल सकते हैं। बाय बाय फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।